बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हाँ कि मेरे लहंदे ते चढ़ते पंजाब के दोस्त अहबाब सब खैर आफियत नाल होणगे। दोस्तों, सर्दी का मौसम है। सर्दी के मौसम के विच आम तौर पर खुशक खांसी ज़्यादातर पाई जाती है। मरज़ ऐसी है कि सर्दी के अंदर खुश्की बहुत ज़्यादा हो जाती है। दोस्तों, इन्फॉर्मेशन शेयर करदे हुए तुहाडे नाल मैं तुहानूं गुजारिश करांगा कि जिहड़े नवे दोस्त आए ने वो चैनल नूं सबसक्राइब कर लैन। अगर साडी वीडियो इन्फॉर्मेशन तुहानूं अच्छी लगे तो वीडियो नूं लाइक तो शेयर ज़रूर कर दिओ। दोस्तों, खुशक खांसी ये ऐसी है कि जदों मरीज़ खांसन लगदा तो खांसी तवील हो जाती है, लम्मी हो जाती है, खांसी छिड़ती है तो फिर शुरू हो जाती है तो बाज़ औकात मरीज़ों को खांसदियां अथरू भी आ जाता है। दोस्तों, इहदे वास्ते बड़ा ही आसान नुस्खा है, तुसीं घर दे अंदर बना सकते हो तो चंद दिनों के इंशाअल्लाह तुसीं इहदे तो नफ़ा हासिल कर सकते हो। दोस्तों, 7 बादाम दियां गिरियां रात नूं भे के मिट्टी के बर्तन सुबह छिल के उन्होंने मिट्टी के कुज्जे विच चच्चर लैना है, यानी बरीक कर लेना। बरीक करन तो बाद उन्होंने तुसीं मक्खन के अंदर शामिल करना है और हसबे जायका मिश्री इस्तेमाल करनी है, चीनी इस्तेमाल नहीं करनी। वो तुसीं सुबह खाली पेट इस्तेमाल करना है और इंशाअल्लाह चंद दिनों के अंदर तुहाडी जिहड़ी खुशक खांसी है इहदा अजाला हो जाएगा। और जिहड़े दोस्त साडे नाल मजीद इन्फॉर्मेशन साडे कोलों लेना चाहते हैं वो कमेंट सैक्शन साडे नाल राबता करन। WhatsApp नंबर स्क्रीन के उत्ते आ, वो तुसीं WhatsApp ते भी साडे नाल राबता कर सकते हो। मजीद राय नाल भी सानूं आगाह कर सकते। अल्लाह हाफिज़।